बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल वेदर रिपोर्ट। कुछ इस तरह है कि आज 19 जुलाई दोपहर के 1 बजे हैं और इस वक्त सूबे सिंध के मुख्तलिफ एरियाज़ में बारिशें जारी हैं, जो कि सुबह से सूबे सिंध के मुख्तलिफ एरियाज़ में नंगर पार कर थर के कुछ एरियाज़ और अपना ठट्ठा बदीन के इस्लाम कोट चाचरो और नौ कोट बदीन मातली के कुछ एरियाज़ में बारिशों का आगाज़ हो चुका है, जो कि सुबह से सिंध के मुख्तलिफ एरियाज़ में बारिशों का आगाज़ हो चुका है। जबकि पाकिस्तान के दूसरे ज़्यादातर एरियाज़ में इस वक्त मौसम खुश्क है, जबकि इन बारिशों में मज़ीद इजाफ़ा दोपहर के बाद होने के इम्कानात हैं, जो कि सूबे सिंध के मुख्तलिफ एरियाज़ में हो सकती हैं, जो कि उमरकोट, मिट्टी, हैदराबाद समेत मीरपुर ख़ास और सक्कर जैकबाबाद उत्तर सिंध के काफ़ी एरियाज़ में तेज़ हवाओं के साथ अच्छी बारिशें होने के इम्कानात हैं। जबकि इस वक्त मौजूदा लो प्रेशर जो कि गुजरात राजस्थान में मौजूद है, जो कि आज रात किसी टाइम सुबह सिंध में दाखिल होगा, जो कि उत्तर सिंध में दाखिल होने के इम्कानात हैं और उत्तर सिंध के काफ़ी एरियाज़ में मज़ीद बारिशें होने के इम्कानात हैं। जबकि लो प्रेशर की कंडीशन वक्तन डाउन होती जा रही है, जो कि बहुत कमज़ोरी की ताकत में सुबह सिंध में दाखिल होगा, जो कि आज रात और कल दोपहर मज़ीद सुबह सिंध के मुख्तलिफ एरियाज़ में मज़ीद बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे, जो कि सक्खर जैकबाबाद के एरियाज़ के साथ साथ शहदादपुर, हैदराबाद, कराची, मिट्टी, उमरकोट, मीरपुर ख़ास समेत अपना थर के अक्सर एरियाज़, अशरो थर के काफ़ी एरियाज़ में अच्छी बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे। जबकि आज शाम से बलूचिस्तान के काफ़ी एरियाज़ में भी 2 दिनों तक मुसलसल अच्छी बारिशें होने के इम्कानात रहेंगे। उसके साथ साथ गुजरात राजस्थान में भी तेज़ हवाओं के साथ मज़ीद बारिशें होने के इम्कानात हैं और इंशाअल्लाह ताला न्यू अपडेट के साथ बाद में हाज़िर होंगे। तब तक के लिए खुदा हाफ़िज़।